मेन कारण जो है खांसी जुकाम बढ़ने का वो मिस यूज ऑफ कोविड की प्रिवेंटिव इंजेक्शंस और जो हेरिडिटरी इन्फ्लुएंस है, जो माँ बाप के सिम्टम आए हमारे अंदर वो बाहर आ गए हैं। एलोपैथी के अंदर बीमारी को दबाते हैं, उसको जड़ से नहीं पकड़ते हैं। पेशेंट सांस नहीं आ रहा, अस्थमा पहले नहीं बनता, खांसी जुकाम बिगड़ने से बनता है। आपको ना मैं एक दवाई का नाम बता रहा हूँ, आप मेरे कहने पे उसको ट्राई करिए। उसका 1 टेबलस्पून गर्म पानी में दीजिए, थोड़ा सा गर्म पानी में। गर्म पानी में दवाई अच्छा काम करती है, जितनी आपके सेल्स हैं जल्दी उसको ऑब्जॉर्व करते हैं। दिन में 3 से 4 बार 3-3 घंटे बाद दीजिए, 2 दिन में देखो खांसी कैसी होती है। और किसी को बहुत स्ट्रांग होती है, उसके लिए हम कॉफेट प्लस है, वो थोड़ी सी स्ट्रांग है। 10 में से 9 पेशेंट विद इन 2 to 4 days दे बिकम नॉर्मल। खाओ, 2 घंटे में डिफरेंस देख लो, शाम को आपको गला बेटर हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हिमांशु भट्ट। आज के समय में लोगों को बहुत सी बीमारियां हैं, लेकिन पिछले 2 सालों से हम देख रहे हैं कि लोगों में कफ और खांसी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। कई लोगों को कफ ठीक होता है, लेकिन कुछ टाइम बाद वो फिर से लौट कर आ जाता है और कई चीज़ें ट्राई करने के बाद भी कफ और खांसी से छुटकारा नहीं मिल पाता। तो इसलिए दी हेल्थ शो की आज के इस वीडियो में हम डॉक्टर SPS बख्शी जी से जानेंगे कि कैसे आप अपनी जटिल से जटिल, मुश्किल से मुश्किल खांसी और कफ से निजात पा सकते हैं। सर, आपको मेरा प्रणाम। नमस्कार सर, खांसी और कफ तो पहले भी लोगों को होता था, लेकिन कोरोना के बाद हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और 1.5 साल हो गए, कईयों का ठीक नहीं हुआ, जिनका ठीक हो गया तो उनका फिर लौट के आ जाता है। तो सबसे पहले कफ और खांसी का रीज़न बताइए कि मेन रीज़न क्या है कफ और खांसी का। आपका पहला क्वेश्चन है कि खांसी जुकाम बहुत बढ़ गया है कोविड के बाद। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कोविड से लोगों की डेथ क्यों हुई है। डाटा ये बताता है कि मैक्सिमम लोग जिनकी डेथ हुई है कोविड के अंदर वो निमोनिया से हुई है, और उन लोगों की हुई है जिनके घर में एलर्जीज बहुत ज़्यादा हैं। और जिनके अंदर हिस्ट्री ऑफ अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है। अस्थमा ब्रोंकाइटिस का मतलब है कि टेंडेंसी टू कैच कफ एंड कोल्ड, सांस नहीं आना, घुटन होना, और चेंज ऑफ वेदर में ठंडी खट्टी चीज़ खाने से गला पकड़ा जाता है उससे। नाउ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज हेरिडिटरी इन्फ्लुएंस, माँ बाप। मेरी रिसर्च है जो 18 लाख पेशेंट्स के ऊपर है, 50 साल हो गए मुझे प्रैक्टिस करते हुए जी। और लाखों पेशेंट्स मेरे एलर्जीज के, जिसमें मेजर आता है रेस्पिरेटरी। उसमें ये चीज़ प्रूव करी गई है कि एलर्जी लोग सोचते हैं कि किसी चीज़ से है। ये मैं क्या ना खाऊं, मुझे क्या प्रिकॉशन रखनी चाहिए, इसके क्या टेस्ट होने चाहिए। ये टेस्ट जो हैं ये चीज़ें गलत हैं कि अभी एक चीज़ से टेस्ट है तो आज बोलेंगे वीट से टेस्ट है, और टेस्ट से क्या करें, वीट से एलर्जी है, फिर बोलेंगे राइस से एलर्जी, फिर बोलेंगे जी इससे एलर्जी है। आप किस चीज़ को छोड़ोगे? एक पेशेंट आया था, मुझे याद है, उसको बोला था कि धूप से एलर्जी है। वो 7 साल से छाता लेकर चलता था वो। आई मीन इट इज़, और जैसे हमने उसको दवाइयाँ दी सारे छाते छूट गए। तो होम्योपैथी से बिल्ड अप योर रेजिस्टेंस, बॉडी की रेजिस्टेंस को स्ट्रॉन्ग करो, और उसका बेस्ट ट्रीटमेंट है होम्योपैथी। होम्योपैथी जो है बीमारी को जड़ से पकड़ती है, और टेंडेंसी टू कैच कफ एंड कोल्ड जो होती है उसको पकड़ती है। आपका क्वेश्चन है कि कोविड के बाद बढ़ा। हाँ, बिल्कुल ठीक है। कोविड के बाद इसलिए बढ़ा कि ऑलरेडी चेस्ट बहुत कमज़ोर हो गई है। कमज़ोर होने के बाद जो प्रिवेंटिव वैक्सीनेशन दिए गए उसका साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा है। अब देखिए वैक्सीन के ऊपर निकला, फाइजर के ऊपर केस हो गया। ये जो वैक्सीन है ये फ़ायदा भी देती है, उससे 10 गुना टाइम नुकसान भी देती है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। द होल बॉडी इज वर्जन। जब बच्चा पैदा होता है इज वर्जन, एंड व्हेन यू कीप ऑन गिविंग सो मेनी इंजेक्शंस द बॉडी बिकम्स द बैटलफील्ड फॉर ऑल द इंजेक्शन टू इंटरैक्ट, और उसकी इम्यूनिटी और नीचे गिरती है। आप जब भी इंजेक्शन देंगे, नोट करना, रात को बुखार होगा, बॉडी रिएक्ट करती है उसके। तो इट इज़ नॉट गुड। मैं जो बात बोल रहा हूँ वो नेशनल हेल्थ प्रोग्राम के अगेंस्ट बोल रहा हूँ मैं। वो बोलते हैं मैंडेटरी करना चाहिए। कनाडा में 20 डॉक्टर मरे हैं अब्यूज़ ऑफ वैक्सीन के साथ कोविड के बाद, 20 डॉक्टर। और ऐसे केसेस हुए हैं किसी को नींद उड़ गई है वैक्सीनेशन के बाद, किसी को एपिटाइट खत्म हो गई, किसी को लो ग्रेड फीवर आ गया। तो ये कॉम्प्लिकेशंस बढ़ती हैं। तो मेन कारण जो है
खांसी जुकाम बढ़ने का वो मिस यूज ऑफ कोविड के प्रिवेंटिव इंजेक्शंस और जो हेरिडिटरी इन्फ्लुएंस है, जो माँ बाप के सिम्टम आए हमारे अंदर, वो बाहर आ गए हैं। एक मैं लाइन बोलता हूँ, ऑल हेरिडिटरी सिम्टम्स कम आउट ऑफ द बॉडी व्हेन द बॉडी रेजिस्टेंस इज लो। एज ए चाइल्ड आपको खांसी जुकाम होता है, वही उसको ट्रीट नहीं करोगे प्रॉपरली तो वो अस्थमा बन जाता है। बच्चों में टांगों में दर्द होना, ये भी जेनेटिक होता है। ये बड़ा होता है तो जोड़ों में दर्द में कन्वर्ट होता है। तो हेरिडिटरी जो इन्फ्लुएंस है उसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। और बॉडी की रेजिस्टेंस बिल्डअप करने के लिए सिर्फ एक ही सिस्टम है, होम्योपैथी। होम्योपैथी के साथ मैं नेचुरोपैथी को बहुत जोर देता हूँ। योगा, नेचुरोपैथी एंड होम्योपैथी इज द बेस्ट आइडियल कॉम्बिनेशन। अब आपका क्वेश्चन ये है कि बड़ा क्यों है इसका, और होम्योपैथी इसमें क्यों यूजफुल है, बाकी सिस्टम इतने यूजफुल क्यों नहीं है। बाकी सिस्टम फॉर एग्जांपल एलोपैथी ले लो आप। एलोपैथी के अंदर बीमारी को दबाते हैं, उसको जड़ से नहीं पकड़ते हैं। अब मैं आपको एक बड़ा सिंपल सा एग्जांपल दे रहा हूँ। नाली में कचरा आ रहा है, आपने कचरे को डंडा मार के साफ कर दिया, जब तक कचरा आना बंद नहीं करोगे नाली फिर ब्लॉक हो जाएगी। जी। छाती की आपकी रेजिस्टेंस वीक है, ब्रोंकियल्स वीक हैं, बलगम पैदा कर रहे हैं, सीढ़ी चढ़ते सांस चढ़ रहा है। जब तक आपके ब्रोंकियल्स को स्ट्रांग नहीं करेंगे आपको अटैक दोबारा होंगे। सिंपल खांसी जुकाम नहीं, a simple tendency to catch cough and cold not treated properly gets converted into bronchitis and finally suppression with antibiotics, antihistamine and steroid leads to asthma। पेशेंट का सांस नहीं आ रहा, अस्थमा पहले नहीं बनता, खांसी जुकाम बिगड़ने से बनता है। और जिन बच्चों के अंदर पैदा होते ही 6 मंथ में खांसी जुकाम शुरू हो गया, मैं पहले उनकी फैमिली हिस्ट्री पूछता हूँ, बताइए आपकी फैमिली हिस्ट्री में क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। हम जो केस हिस्ट्री लेते हैं उसमें केस हिस्ट्री में नाना नानी दादा दादी दोनों चीज़ें हम पूछते हैं। वाई जीन्स मेरे फादर से भी आए हैं और मदर साइड से भी आए हैं, तो जो बीमारियां वहाँ हैं वो मेरे अंदर आएंगी, कोई रोक नहीं सकता उसको। अगर माँ को डायबिटीज़ है और बाप को भी होगी डायबिटीज़, तो सॉरी फॉर यूजिंग दिस वर्ड, बच्चे का बैंड बोल गया, उसकी लाइफ लॉन्ग डायबिटीज़ की प्रॉब्लम आ सकती है और किसी स्टेज में भी आ सकती है। और जब आएगी, लड़कियों में मैंने देखा है प्रेगनेंसी के बाद उनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, उनका बढ़ेगा जिनके घर के अंदर ब्लड प्रेशर है। तो हेरिडिटरी फैक्टर देख के मैं प्रोग्नोसिस दे सकता हूँ। प्रोग्नोसिस का मतलब मैं डायग्नोस करके कह सकता हूँ कि कौन कौन सी बीमारियाँ आपकी फैमिली में आ सकती हैं। जी सर, अगर होम्योपैथी किसी भी बीमारी को जड़ से मिटा देती है तो फिर कफ, खांसी और कोल्ड को दूर करने के लिए बैक्सन के पास होम्योपैथी की ऐसी कौन कौन सी मेडिसिन हैं? आपको ना मैं एक दवाई का नाम बता रहा हूँ, बैक्सन्स की कॉफिड। आप मेरे कहने पे उसको ट्राई करिए। उसका 1 टेबलस्पून गर्म पानी में दीजिए, थोड़ा सा गर्म पानी में। गर्म पानी में दवाई अच्छा काम करती है, जितनी आपके सेल्स हैं जल्दी उसको ऑब्जॉर्व करते हैं। दिन में 3 से 4 बार 3-3 घंटे बाद दीजिए। 2 दिन में देखो खांसी कैसी होती है। और किसी को बहुत स्ट्रांग होती है, उसके लिए हम कॉफिड प्लस है, वो थोड़ी सी स्ट्रांग है, वो वेरी इफेक्टिव है। मेरा ये एक्सपीरियंस है, कॉफिड लेने से बैक्सन का जो बना हुआ है कॉफिड, 10 में से 9 पेशेंट विद इन 2 to 4 days दे बिकम नॉर्मल। सर, बैक्सन की जो मेडिसिन आपने होम्योपैथी की कफ के लिए बताई है, कफ और खांसी के लिए, क्या यही और एलर्जीज और कॉमन कोल्ड में भी काम आएगी? नहीं, कॉमन कोल्ड के लिए तो बहुत दवाई हैं इसकी। हमारी बैक्सन जो बना रही है, जो हमारी जो टेंडेंसी फॉर थ्रोट, जो गला खराब हो जाता है और ठंडी खट्टी चीज़ खाने से गला पकड़ा जाता है, थ्रोटेड, बैक्सन का थ्रोटेड मैजिक है। मैं तो यहाँ तक बोलता हूँ कि इतना इफेक्टिव है कि आपका गला खराब है, आप खाओ, 2 घंटे में डिफरेंस देख लो, शाम को आपको गला बेटर हो जाएगा। और मैं तो मजाक से बोलता हूँ, आप थ्रोटेड को गोलगप्पे में डाल के खाओ, वो काम करेगा। अच्छा, इतना इफेक्टिव है वो। तो कॉफिड है, बैक्सन का थ्रोटेड है, फिर टॉन्सिलिड है बच्चों के लिए जिनके टॉन्सिल्स लार्ज हो जाते हैं जी। ये 2 चौकीदार जो हैं हमारी बॉडी के अंदर, ये बॉडी की इम्यूनिटी को, इन्फेक्शन को अंदर आने से रोकते हैं। और गिव टॉन्सिलिड। हर दवाई को लंबा दीजिए, क्योंकि एलर्जी कब होती है? चेंज ऑफ वेदर, दिवाली होली बोलता हूँ उसको मैं। आप देखिए, अगर आपको हर साल गला खराब होता है, 1 साल प्रिवेंटिव देते जाइए,
इट्स गॉन। मेरे पास हमारी क्लिनिक को आज कितने साल हो गए, इट्स 72 ईयर्स ओल्ड। मेरे फादर होम्योपैथ है, मैं हूँ, मेरे बच्चे होम्योपैथ हैं, 50 साल तो मुझे हो गई। और 4th जनरेशन आ रहे हैं, सारे फर्स्ट क्लास चल रही है। सर आपने कहा कि बैक्सन की मेडिसिन आपने बताई हमें, जो कफ और कॉमन कोल्ड में बहुत ज़्यादा लाभदायक होती है, लेकिन एक क्वेश्चन मैं अपनी तरफ से पर्सनली करना चाहूँगा कि मार्केट में बहुत सी कंपनीज है होम्योपैथ की और लोग जर्मनी की प्रेफर भी करते हैं, तो बैक्सन ही क्यों? आपने ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन रेज करा है। ये एक धारणा थी जर्मन की कि ये जर्मनी की दवाइयाँ बहुत अच्छी होती हैं। अगर अच्छी होती तो जो हमारी स्पेशलिटीज़ हैं, बैक्सन इज़ द नंबर 1 ब्रांड, नंबर 1 कंपनी ऑफ इंडियन ओरिजिन। हमारे जितनी भी ये प्रोडक्ट्स मैंने बताए हैं आपको, थ्रोटेड, टॉन्सिलेट, दर्दों के लिए र्यूमेड, एलरेट जुकाम के लिए, ये ओवर द काउंटर क्यों चलेगी, एलोपैथी काउंटर्स में बिक रही हैं अब तो। इसी ये क्लिनिकल ट्रायल्स होना बहुत ज़रूरी है। और मोस्ट ऑफ द मैन्युफैक्चरर्स, मुझे बोलना नहीं चाहिए कि मोस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरर्स की क्लिनिकल ट्रायल्स करते ही नहीं हैं। वो 4 दवाइयाँ मलाई और सिरप डाला, कलर डाला और उसको कर दिया, इसलिए सक्सेस नहीं मिल रही है। सक्सेस मिलेगी, एक दवाई की आपकी क्लिनिकल ट्रायल्स होनी चाहिए, उसको कम से कम 10,000 पेशेंट पे, आपको मिनिमम 1,000 to 10,000 पेशेंट। हमारी एक फॉर्मूला डी दवाई है, मैंने हज़ारों पे उसको ट्राई करा है। एलरेट, फॉर्मूला डी स्किन की दवाई, खारिश की दवाई है, बहुत अच्छा उसके रिजल्ट आ रहे हैं। इसीलिए मेरा ऐसा मानना है कि आप देखेंगे आने वाले 3 से 5 साल में होम्योपैथी विल बिकम द फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट अमंग मासेस, बिकॉज पब्लिक उसको बहुत एक्सेप्ट कर रही है। आज होम्योपैथी पॉपुलर नॉट बिकॉज ऑफ इट्स मेरिट अलोन, बट बिकॉज ऑफ होम्योपैथी लवर्स। एक फार्मेसी में जो सेल होती है, डॉक्टर की स्केल इज जस्ट 10%, 90% आते जी दांतों के लिए कैल्केरिया फॉस दे दो जी, सेरेरिया दे दो जी, ये कॉफिट दे दो जी, टॉन्सिलेट दे दो जी, नक्सवामी का दे दो, जेनरिक्स दवाइयाँ की होती है। और डॉक्टर की सेल से नहीं चल रही है होम्योपैथी, आप लोगों के जो होम्योपैथी लवर्स हैं उसकी वजह से पॉपुलर हो रही है। एंड आप सोचिए, आज से कितने साल पहले होम्योपैथिक लाइसेंस लेना पड़ता था एलोपैथी शॉप्स के लिए। 1970 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नोटिफिकेशन निकाली कि होम्योपैथी शॉप्स के एलोपैथी शॉप्स में होम्योपैथी दवाई विदाउट टेकिंग होम्योपैथी लाइसेंस, वही एलोपैथी लाइसेंस में आप बेच सकते हो। आप सोचो, कम से कम 10 लाख एलोपैथी फार्मेसीज हैं, उससे ज़्यादा होंगी। एक प्रोडक्ट भी अगर आप महीने में बेचो, कॉफिट का एक पीस भी 10 लाख पीस मंथली सेल हो सकती है जी। तो इसीलिए मेरी अब कोशिश है कि जितने सैंपल जो मांगते हैं, मैं कहता लो फ्री ट्राई करो, अपने आप चूज करो। हम इतनी सैम्पलिंग कर रहे हैं होम्योपैथी को प्रमोट करने के लिए और रिजल्ट्स बहुत अच्छे आ रहे हैं। सर आपने कहा था कि होम्योपैथी बेस्ट है और होम्योपैथी के साथ नेचुरोपैथी और योगा को इंक्लूड कर सकते हैं, लेकिन एलोपैथी बीमारी को दबा देती है। एब्सोल्युटली। सर इनमें थोड़ा डिफरेंस बताइए आप कि एलोपैथी किस तरह से काम करती है, आयुर्वेद और फिर होम्योपैथी, ये तीनों किस किस तरह से काम करते हैं? देखो, होम्योपैथी का लॉ है लॉ ऑफ सिमिलर्स। व्हेन 2 सिमिलर डिजीज मीट इन अ बॉडी, द स्ट्रॉन्गर वन विल एरेडिकेट द वीकर वन। दैट मीन्स होम्योपैथी कभी भी एनिमल्स पे ट्राई नहीं की जाती। इसकी जो सिम्टम्स रिकॉर्ड करते हैं, जिसको मटीरियल मेडिका में डालते हैं, डॉक्टर हनीमैन जो जर्मन डॉक्टर थे, उन्होंने ये प्रूफ करा कि एक दिन वो दुखी हो गए थे, ही वाज एन एलोपैथ, कि पेशेंट ठीक ही नहीं हो रहा, मैं दवाई देता हूँ, दबा देती है, और जैसे वो थोड़ी देर ठीक होता सिम्टम और 2 सिम्टम्स और बढ़ के आता था पेशेंट। वो गुस्से में उन्होंने प्रैक्टिस ही बंद कर दी जर्मनी में। और उन्होंने जब किताब पढ़ रहे थे उसमें लिखा कि कुनीन व्हेन टेकन इन एक्सेसिव डोजेस कैन प्रोड्यूस मलेरिया लाइक फीवर, नॉट मलेरिया, मलेरिया लाइक फीवर। उन्होंने कुनीन थोड़ी थोड़ी खानी शुरू कर दी, रोज दिन में 4 बारी। आफ्टर फ्यू वीक्स उनको मलेरिया जैसे सिम्टम आए। मलेरिया के क्या 3 सिम्टम होते हैं? बहुत जोर से ठंड लगती है और फीवर 104 105 चला जाता है, और जैसे बुखार टूटता है पसीना आता है। तो इससे नहीं क्या है, देन ही स्टार्टेड टेकिंग मेडिसिन। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आप प्याज काटते हैं, आंखों में पानी आता है आपके, ठीक है? और होम्योपैथी की बेस्ट दवाई है LM-CPA, प्याज से बनी है। अब उसको हम बना के टिंचर्स बनाते हैं, अल्कोहल के अंदर डाल के 3 हफ्ते उसका एसेंस निकाल के फिर उसकी पोटेंसी रेज करते हैं। वो फिर हम हर
बच्चे को, बड़े को, फीमेल को, सबको देते हैं। आप जो क्लिनिकल ट्रायल्स होती है ना, उसमें दवाई देते देते बच्चों को छींकें आनी शुरू हो जाएगी, नाक बंद होना शुरू हो जाएगा, उसके सिम्टम आने शुरू हो जाते हैं। तो उससे प्रूव करा कि जब दो दवाइयाँ सिमिलर, लॉ ऑफ सिमिलर प्रोड्यूस करा, व्हेन टू मेडिसिन मीट इन अ बॉडी, ये एक आर्टिफिशियल बॉडी मेडिसिन है, एक नेचुरल है। जो आर्टिफिशियल हमारे हाथ में है, उसके हम रेपिटेशन हमारे हाथ में है, उसकी पोटेंसी हमारे पावर उसकी हमारे हाथ में है। जब देते हैं तो डिजीज़ ख़त्म होती है। इसीलिए कहते हैं होम्योपैथी में मिरेकल्स होते हैं जी। दवाई लगने की बात है, लग गई तो मिरेकल्स होंगे होंगे। और सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल चीज़ क्या है, होम्योपैथी का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि उसकी जो पोटेंसी रेज की जाती है, एक पार्ट ऑफ टिंचर होता है जो कि लेते हैं हम, 99 पार्ट्स ऑफ अल्कोहल लेते हैं, उसको 10 बार शेक करते हैं। अब तो मशीनें आ गई हैं, 6, 12, 30, 200, 1000, 10,000 लाख पोटेंसी डाइल्यूट होती है। जितना डाइल्यूट करेंगे उतनी हाई पोटेंसी बनती है वो जी। तो उसका कोई साइड इफेक्ट ही नहीं होता है। 12 पोटेंसी के बाद तो कोई वर्ल्ड में कोई बता नहीं सकता कि दवाई इसके अंदर है क्या, इतनी कम मात्रा में होती है, उसका साइड इफेक्ट नहीं है। अब होम्योपैथी में पॉइजन्स भी हैं, लैकेसिस, सांप का जो होता है उसको लैकेसिस बोलते हैं, कोबरा पॉइजन, उसकी दवाई बनी हुई है, लेकिन उसको लो पोटेंसी में अलाउड नहीं हमको देना। वो हमेशा 12 पोटेंसी 30 देते हैं कि उसका कोई टॉक्सिक इफेक्ट ना मिले। ऐसे आर्सेनिक एल्बम है, आर्सेनिक इज ए पॉइजन, उसकी दवाई बनी पड़ी है, वो देते हैं। तो ब्यूटीफुल थिंग इज दैट एक तो जड़ से पकड़ती है और रिकरिंग अटैक्स नहीं होते, बॉडी की इम्यूनिटी बिल्डअप होती है, और जो माँ बाप की प्रॉब्लम्स हैं उसको आने नहीं देती, कंट्रोल कर सकती है। सर, इसमें एक क्वेश्चन ऐड ऑन करना चाहूँगा, क्योंकि मैंने कई होम्योपैथी डॉक्टर से पूछा है कि होम्योपैथी का साइड इफेक्ट होता है या नहीं, लेकिन आपने कहा कि नहीं होता है, जबकि वो लोग कह रहे थे कि हाँ होम्योपैथी का साइड इफेक्ट होता है अगर एक निश्चित अमाउंट से ज़्यादा उसको लिया जाए तो। नहीं, वो उसको दो चीज़ें हैं इसके अंदर। एक तो जो मैंने बोला लैकेसिस, सांप का जो कोबरा का पॉइजन है, लो पोटेंसी में रहो तो जहर खा रहे हो। हाँ। एक तो वो है। एक दवाई आपको पता होगा कि होम्योपैथी पेशेंट्स डरते हैं कि होम्योपैथी दवाई लेने से पहले बीमारी बढ़ती है, ये सुना होगा आपने। हाँ, ये सुना है बहुत। वो साइड इफेक्ट नहीं है, वो रिवर्सिबल चेंज है। दो सिम्टम्स मैंने बोला, लॉ ऑफ सिमिलर्स है। होम्योपैथी पोटेंसी, नेचुरल पोटेंसी सिम्टम मैच करते हैं, हम देते हैं, और अगर हमारी दवाई, मैं स्ट्रांग नहीं बोलूँगा, अगर बॉडी सेंसिटिव है, ज़्यादा सेंसिटिव है, इमीडिएटली सिम्टम्स जुकाम के बढ़ जाएंगे। तो जैसे वो बढ़ेंगे, आपको पता होना चाहिए कि होम्योपैथी एग्रीवेशन है कि मेडिसिन एग्रीवेशन है। तो आपको जैसे दवाई को विड्रॉ करोगे, हम किस पेशेंट को बताते नहीं हैं, प्लेन ग्लोब्यूल्स देते हैं। इसके बाद सिम्टम बढ़े, हाँ जी मैं दे रहा हूँ आपको, आप प्लेन ग्लोब्यूल्स देते हैं, और जैसे ही उनको प्लेन दवाई दी, बॉडी रिएक्ट करती है, और 3rd 4th डे में पेशेंट ठीक हो जाता है। जी सर, आपने कफ एंड कोल्ड की जो भी मेडिसिन ये बताई हैं, जनरली लोग कहते हैं कि होम्योपैथी की दवाई के साथ कुछ परहेज करने की ज़रूरत है, या आप एलोपैथी नहीं खा सकते, या खाना खाने के आधे घंटे पहले। तो अगर ऐसा सच है क्या ये बात? ये धारणा पहले थी, अब नहीं है। मैं आपको 1970, आई एम फ्रॉम 69 बैच, 73 में मैंने पास आउट किया था। तो मेरे फादर, इवन मेरे फादर के पीछे ना लिफाफों के पीछे लिखा होता था डूज एंड डोंट। मैं कहा ये बड़े डूज एंड डोंट्स है, क्या लिखा है? प्याज नहीं खाना, आधा घंटा पहले दवाई से कुछ नहीं खाना, आधा घंटा बाद में नहीं खाना, कॉफ़ी नहीं पीनी, एलोपैथी दवाई नहीं खानी। और मैं कहा पेशेंट तो पागल हो जाएगा, 4 डोजेज दिन में लेनी है, आधा घंटा पहले, आधा घंटा वो काम करेगा, घड़ी देखता रहेगा जी। ये मैंने क्यों सोचा, एज ए चाइल्ड, होम्योपैथ हूँ, मतलब होम्योपैथ का लड़का हूँ मैं, बच्चा था घर में, तो मैंने होम्योपैथी खाई। और मैंने कॉफ़ी अभी भी पीता हूँ, और रोज़ कॉफ़ी पीता हूँ मैं, और रोज़ प्याज खाता हूँ, प्याज मुक्का मार के पंजाबी स्टाइल से जी। और मुझे हमेशा होम्योपैथी ने काम किया। मैं कहा ये क्या है, बोलते हैं होम्योपैथी नहीं खानी, सॉरी प्याज के साथ नहीं खानी, कॉफ़ी नहीं लेनी। बिहार में तो उन दिनों में बोलते थे, जब आज से 70 साल पहले मेरे को याद है, टूथपेस्ट भी नहीं यूज़ करना, टूथपेस्ट करोगे तो स्मेल होती है, उससे दवाई का असर खत्म हो जाता है। मैंने ये भी ट्राई करके देख लिया, दिस इज ऑल रॉन्ग। किसने रिसर्च नहीं करी, रिसर्च मीन्स रिसर्च। मैंने अपने ऊपर रिसर्च करी। अब मैंने थ्रोटेड को अपनी कोट की जेब में ऐसे लूज फेंकता रखा मैंने, और गला खराब हुआ है
मैंने उसको खाई, इट हैज़ वर्क। फिर लोग कहते हैं हाथ पे नहीं रख के खानी, और हाथ पे नहीं रखनी, हाथ साफ होना चाहिए ना जी। अब गंदा हाथ, अब मैकेनिक थोड़े हम लोग, आप खा के देखो कैसे काम नहीं करेगी। दिस इज नॉट करेक्ट कि कॉफ़ी नहीं लेनी। अच्छा, फिर यहाँ तक बोलते हैं कि एलोपैथी दवाई के साथ होम्योपैथी काम नहीं करती है। आप मेरे को एग्जांपल दीजिए, एक पेशेंट स्टेरॉइड खा रहा है, उसको अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, आप सडनली दवाई बंद कर सकते हैं उसकी? जैसे बंद करोगे उसके विड्रॉल सिम्टम हो जाएंगे। और होम्योपैथी को टाइम लगता है कि क्रॉनिक डिजीज को पकड़ना है, हर सिम्टम को मैच करना है। तो व्हाट आई डू इज, मैं कहता हूँ अभी आप एलोपैथी बंद नहीं करेंगे, मैं आपको अपनी होम्योपैथी दवाई दे रहा हूँ, आप जैसे बेटर फील करेंगे। बेटर सिम्टम क्या है? जो उतनी खांसी नहीं आ रही है, अब मेरे को आ रही है, पहले आती थी दिन में 10 बारी, अब 8 बारी आ रही है, पहले 10-10 मिनट रहती थी, अब 5 मिनट हो गए। मैं वेरी गुड, सिम्टम शुरू हो गया ना बेटर होना। फिर मैं बोलता हूँ जी अब हफ्ते में 1 दिन आप दवाई नहीं लेनी है, मंडे को मैं बोलता हूँ यूजली। फिर 2 हफ्ते बाद आता, कहता है जी हम अब सीढ़ी चढ़ रहा जी, उतना सांस नहीं चढ़ रहा, अब मैं कहता थर्सडे को एलोपैथी बंद कर दो। जैसे ही पेशेंट बेटर होता है मैं अपनी दवाई बंद करनी एलोपैथी बंद करनी शुरू कर देता हूँ, और पेशेंट इज फाइन। अब जोड़ों का दर्द है, उसको स्टेरॉइड चल रहे हैं, उसको इंजेक्शंस लग रहे हैं, आप कैसे बंद कर सकते हो? नहीं कर सकते। आप जोड़ों के दर्द के अंदर आपको एक्सरसाइज करना है। जोड़ों का दर्द कभी लेबर क्लास में नहीं होता है। और हल्का हल्का शुरू कराना, एकदम जोर से नहीं कराना। और मसाजिस है, नेचुरोपैथी, हमारे हॉस्पिटल बैक्सन हॉस्पिटल में ग्रेटर नोएडा में नेचुरोपैथी भी है, योगा भी है, फिजियोथेरेपी, मसाजिस चलती हैं वहाँ, और धीरे धीरे विड्रॉ करते हैं। और 10 में से 9 पेशेंट मेरी क्लिनिक में बेटर होते हैं, क्योंकि मेरी स्पेशलाइजेशन एलर्जी है। मैंने शुरू से ही 18 लाख पेशेंट मेरे हो गए देखिए लाइफ में, तो मुझे एक्सपीरियंस हो गया। और आई एम नोन प्रॉब्ली द ओनली डॉक्टर हु प्रैक्टिस ओनली इन एलर्जी इन इंडिया। आपने 18 लाख पेशेंट देखे हैं? देख लिए, 50 साल में देखे। हाँ, हमारी क्लिनिक्स के तो अलग हैं, मेरे फादर के अलग हैं। आप अगर मैंने 150-200 पेशेंट देखा है दिन में, 50 साल में जोड़ लो कितना होता है। हाँ, ये बात है सर। होम्योपैथी से जुड़ा एक मिथ और है, एक्यूट डिजीजेस होती है, इनमें ये काम करती है होम्योपैथी या नहीं करती? क्योंकि लोगों में बहुत बड़ा मिथ है। ये बोलो ना, ये एब्सोल्युटली करेक्ट। आप मेरे को एक सिंपल सी बात बताइए, किसी का पेट खराब है, लूज मोशन लगे हैं, मैं उसको दवाई दूंगा, बोलूंगा 4 दिन के बाद या 5 दिन के बाद तो ठीक होएगा? तो भाग जाएगा। और ऐसे ऐसे होम्योपैथ डॉक्टर्स हैं जिनकी प्रैक्टिस ही एक्यूट है। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। एक मिस्टर शर्मा जी आते थे मेरे पास, काफ़ी साल पुराने की बात है। तो मुझे उनकी फ़ोन आई कि डॉक्टर बख्शी मेरा पेट बहुत ख़राब है, मैंने सिम्टम नोट करे। और मैं कहा यार मैंने तो निकलना है, मेरे को मीटिंग है मेरी। तो कहता है आप दवाई बना के छोड़ देना एंड मैं आके ले जाऊँगा। वो सदर्न की जो हॉस्पिटल है उसके पास मोटरसाइकिल से आ रहा था, तो कहता है मेरा इतना ज़ोर से प्रेशर पड़ रहा था कि मैं रोक लिया और आया मेरे पास। मैंने दवाई दे दी होम्योपैथी की। सेकेंड डे मुझे फ़ोन आता है, डॉक्टर बख्शी एक बात बताओ मेरे को। मैंने पूछा तेरा हाल क्या? अभी कहता ठीक हूँ बिल्कुल। मैं मेरा क्वेश्चन ये है, वो सदर्न हॉस्पिटल के पास जो मेरा पेट में इतना प्रेशर था कि मैं कोई ईज आउट के मोटरसाइकिल रोक दूँ, कोने में बैठ जाऊँ, वहाँ कर लूँ, और आपकी दवाई ली, वो जो मोशन आ रहा था वो अभी तक नहीं आया, सारी रात निकल गई, वो मोशन कहाँ गया? अब इसका क्या जवाब है आपके पास? मैं आपको थ्रोटेड का एग्जांपल दे रहा हूँ, आप ट्राई करो ना, मेरे कहने पे 10 पेशेंट पे ट्राई करो जिनका गला जल्दी जल्दी खराब होता है। थ्रोटेड के अलावा छोट जिसके टॉन्सिल्स की तकलीफ है, मैं चैलेंज करके बोलता हूँ मेरे साथ क्लिनिकल ट्रायल्स में, आप टॉन्सिलेट को एक गोली को दिन में 3 दफा दो, एंड कीप ऑन गिविंग। आप देखिए खांसी उसका काम जाता है, कहाँ जाता है। हाँ, साथ में डाइट प्रिकॉशन भी ज़रूरी है कि जैसे एनर्जी ड्रिंक्स होती हैं, ठंडी खट्टी चीज़ थोड़े दिनों के लिए मैं अवॉइड करता हूँ। जैसे पेशेंट बेटर होता है तो शुरू कर लो। तो ये बात बिल्कुल ठीक नहीं है कि होम्योपैथी एक्यूट में काम नहीं करती। अब फीवर में बहुत अच्छा काम करती है। हेडेक में उस पेशेंट की मुझे फ़ोन आई थी कि डॉक्टर साहब मुझे हेडेक हो रहा है और बहुत ज़ोर से हो रहा है एंड मैं क्या करूँ? मैंने उसको दवाई फ़ोन पे बता दी। कहता है 2 डोजेज आई एम ऑल राइट। अब यही जो एक्यूट डिजीज़ है ये क्रॉनिक बन जाती हैं। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, टेंडेंसी टू कैच कफ एंड कोल्ड नॉट ट्रीटेड प्रॉपर्ली गेट्स बिकॉज सप्रेशन एलोपैथी मेडिसिन अस्थमा बन जाता है। तो उसका तो टाइम ज़्यादा लगता है जी। जो आदमी 20 साल से इनहेलर ले रहा है
आप उसको 4 दिन में ठीक कर सकोगे? बिल्कुल इम्पॉसिबल। बट हमारी जो सक्सेस रेट है एक्यूट में तो ऑलमोस्ट 100% है। बच्चों के सारे इनहेलर्स है, बच्चों में दवाई इतना अच्छा काम करती है क्योंकि बॉडी अब्यूज नहीं होती एलोपैथी दवाई से। विद इन 4 to 6 वीक्स मेरे 80 to 90% पेशेंट का इनहेलर्स सारे बंद हो जाते हैं, एंटीबायोटिक्स बंद हो जाती हैं। मेरे नहीं, अच्छे जो एक्सपीरियंस होम्योपैथ हैं, अब उनके पास जाइए, वो भी ऐसे कर रहे हैं जी। तो ये एक्यूट एंड क्रॉनिक, एक्यूट होती है शुरुआत की स्टेज में, जब बहुत आप एलोपैथी दवाई स्ट्रॉन्ग मेडिसिन लेते हैं, वो बिगड़ जाता है, वो अस्थमा बन जाता है, क्रॉनिक बन जाता है। बट वी आर एबल टू डू इट। हाँ, जहाँ आर्थराइटिस है फॉर एग्जाम्पल क्रॉनिक में, ये घुटनों का आर्थराइटिस है, हड्डी जुड़ गई है, वो कैसे ठीक कर लोगे आप? उसके तो नया जन्म चाहिए, उसके तो ऑपरेशन करके ही जोड़ते हैं, यू सी। बट अदरवाइज अगर आपके ये जो है गैप ठीक है इसके हड्डियों के अंदर, सारे पेशेंट ठीक होते हैं। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं क्रॉनिक का। स्लिप डिस्क L4, L5, S1 पीठ में जो दर्द होता है, दैट इज आई कॉल इट आर्थराइटिस ऑफ द स्पाइन। मेरे पास जितने पेशेंट आए हैं सारे ऑलमोस्ट ठीक है। धीरे धीरे दवाई दो, एक्सरसाइज करो, और विद इन 2 months दे रिस्पॉन्ड ब्यूटिफुली। सर, अगर बैक्सन की दवाइयों का इतना असर है तो फिर बैक्सन की जर्नी स्टार्ट कैसे हुई थी, कैसे शुरुआत हुई बैक्सन की? क्योंकि भारत में तो लोग जर्मन करते रहते हैं होम्योपैथी के नाम पे, लेकिन अपने ही देश की दवाई है। जब करते रहते थे, अब नहीं है जी, अब नहीं है ऐसा। आप कब जाके देखिए ना हमारे जो दवाइयों की फैक्ट्री को देखो। तो फिर शुरुआत कैसे हुई सर बैक्सन की? वैक्सीन की शुरुआत के भी आज 40 साल हो गए हैं। 83 में पहला प्रोडक्ट हमारा लॉन्च हुआ था। बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है, उन दिनों में सिर्फ एक ही हेयर ऑयल आता था, आर्निका हेयर ऑयल, बड़ी कंपनियां बनाती थी। तो पेशेंट आके बोलते, डॉक्टर साहब मैं कौन सा शैम्पू यूज करूं? अभी भी पूछते हैं। और लोगों के ये विश्वास है कि शैम्पू यूज करने से बाल गिरते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। कोई भी शैम्पू बाल गिरने को नहीं रोकता है। मैंने आज तक अपनी कंपनी के मेरे शैम्पूज बनते, मैं नहीं बोलता कि ये शैम्पूज ले लो आपके बाल गिरने रुक जाएंगे, नहीं। द कॉज इज इंटरनल, हैज टू बी ट्रीटेड इंटरनली। आपकी हेयर फॉलिकल्स जो हैं वो बिल्कुल वीक हो जाते हैं और बाल गिरने शुरू हो जाते हैं। आप अंदर की दवाई देकर ठीक करना पड़ेगा। उल्टा शैम्पू तो टॉक्सिक होते हैं। जो शैम्पू है जिससे झाग बनती है, सोडियम लॉरल इथिल सल्फेट डलता है, उसका केमिकल है वो, वही टूथपेस्ट में डलता है, वही केमिकल आप सुबह और रात को झाग जिससे बनती है मुंह में लगा रहे हैं। तो मैं शैम्पू इस्तेमाल नहीं करता हूँ ज़्यादा, पेशेंट को बोलता। और एक पेशेंट ने आके बोला, डॉक्टर साहब होम्योपैथी शैम्पू नहीं है। अब जिसने बोला मेरे दवा खटक, इसमें एक लाइन बोलता हूँ मैं, अपॉर्चुनिटी फेवर्स प्रिपेयर्ड माइंड, अपॉर्चुनिटी फेवर्स प्रिपेयर्ड माइंड। और मैं सोच रहा था यार कोई शैम्पू होना चाहिए, साइकोलॉजिकल, फायदा कुछ नहीं है उसे, धोना तो है सर जी। और दूसरे ब्रांड यूज करेगा। 3-4 ब्रांड आते थे उस टाइम जी, 80s के अंदर, और वो पूछते थे मेरे से, और मैं सोचता रहता था इसको। फिर मैंने सोचा इसको कैसे बनाना है। लकीली मेरा एक दोस्त है बॉम्बे में, वो जानता था कि जो केमिकल्स जो शैम्पू का रॉ मटेरियल बनाते हैं। मैंने उसको संपर्क करा और पहला लॉट हमने 1983 में 30 जुलाई को लॉन्च किया। इट वॉज ए इंस्टेंट हिट, क्योंकि था नहीं ना, वैक्यूम थी। और मैं तो एक चीज़, सॉरी मैं थोड़ा भाग्य को लेके आ रहा हूँ। लोग कहते हैं हार्डवर्क करा है, हार्डवर्क करा है, मैंने मान लिया, बहुत हार्डवर्क किया, 18 घंटे काम किया। लेकिन सारे लोग हार्डवर्क से कामयाब हुए हैं। हार्ड लक कैन टेक यू वेयर लक विल फाइंड यू। ये लाइन मत भूलना कभी भी। हार्ड लक विल टेक यू वेयर गुड लक विल फाइंड यू। आपका भाग्य में लिखा है तो सक्सेस मिलेगी। मेरे भाग्य में लिखा था, हार्डवर्क मैंने किया, ये भी करता है वो भी करता है वो। अब मेरे जितने क्लास फेलोज हैं उनको इतनी सक्सेस तो नहीं मिली, उन्हें तो होम्योपैथी प्रैक्टिस ही छोड़ दी कि मेरे से नहीं हुई। अब मैं सक्सेस हुआ और वो इंस्टेंट सक्सेस हुई। फिर मेरा ख्याल आया कि यार अब मेरे को होम्योपैथी दवाई बनानी चाहिए। होम्योपैथी दवाइयाँ बनाने का मेरा विचार इसलिए आया, ये मैं बता दूं। मेरे फादर हमेशा कहते थे,
यार होम्योपैथी मैन्युफैक्चरर्स की दवाइयाँ अच्छी नहीं बनती इंडिया में। उनका बड़ी दुख लगता था उनको। एक ही कंपनी होती थी कलकत्ता में, उनसे वो दवाइयाँ मंगाते थे, कहते हैं यार दवाइयाँ अच्छी नहीं है, और रियली अच्छी नहीं थी। एक कंपनी का मैंने बायोकेमिक यूज़ किया था, पीली गोलियाँ, वो हाथ से बनाते थे जी। तो क्या देख, एक शीशी खोल के देख, सब बॉटल खोला, क्या देखो सारे टैबलेट टूटे हुए, ये क्या दवाइयाँ बना रहे हैं। फिर मैंने सोचा नहीं, हमें अच्छी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में करनी चाहिए। कौन करेगा? मैंने शुरू कर दिया। और जब पहली बार हमने रॉ मटेरियल मंगाया, 80% 90% हर्ब से बनती है दवाइयाँ, होम्योपैथी दवाइयाँ। और अल्कोहल उसमें इसलिए यूज़ होता है, अल्कोहल इज़ द बेस्ट नेचुरल प्रिजर्वेटिव। लेबोरेटरी में देखोगे अल्कोहल द फ्रॉग रखा होता है। तो मैंने जब पहली दवाई जब देखी, कैलेंडुला ऑफिशियल, जो गेंदे का फूल होता है ना जी, वो दवाई, तो हमारी एक PhD बॉटनिस्ट थी हमारे पास काम करती, कहती है सर ये जो कैलेंडुला जो आ रहा है आपके पास, ये गेंदा, ये तो बिल्कुल ऑर्डिनरी, ये तो शादियों वाला है जो मंदिरों में गुरुद्वारों में होता है, ये कैलेंडुला ऑफिशियल है ही नहीं। फिर उसने मेरे को ला कर दिखाई कि नर्सरी में जाके ये है कैलेंडुला, उसकी स्पेशल लीव्स ऐसी होती हैं, उसने लेबोरेटरी टेस्ट करे, और मैंने तो मार्केट में बोलना शुरू कर दिया कि ये गलत है हम भी जो बना रहे हैं। और सप्लायर बोले नहीं जी आप रोक रहे, दूसरी कंपनी ले रहे हैं। मैं कहा हम नहीं लेंगे। और फिर शुरू में कलकत्ता से हर्ब्स आती थी, शीशे डले हुए हैं, पत्थर डले हुए हैं, हॉर्स डन पड़ी है, वो हर्ब्स भेजे। मैंने कितना लॉट रिजेक्ट करा, करते करते आज मैं कॉन्फिडेंस से कहता हूँ हमारी एक भी दवाई अगर उसमें कोई डिफेक्ट आ जाए, हम सारे लॉट डिस्ट्रॉय कर देते हैं। अच्छा। ऑलवेज रिमेंबर, मैं सबको बोलूंगा, व्यूअर्स को भी बोलूंगा, आपको भी बोलूंगा, नेवर कॉम्प्रोमाइज ऑन क्वालिटी। क्वालिटी इज ए कॉन्स्टेंट एफर्ट, कॉस्ट इज फॉरगेटन, बट द क्वालिटी इज रिमेंबर्ड फॉर एवर। ये लाइन मत भूलना कभी भी जी। और मेरे सामने एक ही लक्ष्य लाइफ में, वो आता है कि आप 3-4 मैन्युफैक्चरर्स के टेलीफोन खरीदने जा रहे हैं आप। एक का है, एक कंपनी का, एक रिलायंस का है, एक तीसरे का, चौथा टाटा। आप किसका उठाओगे? टाटा का उठाओगे। वाई? बिकॉज दे हैव स्टूड द टेस्ट ऑफ टाइम एंड डूइंग सर्विस टू द नेशन। तो मेरा तो आइडिया है JRD टाटा एंड रतन टाटा। यू सी, आई हैव ट्रिमेंडस रिस्पेक्ट फॉर देम कि उन्होंने इस देश की सेवा करी है और क्वालिटी प्रोड्यूस करी है। अब एयर इंडिया लिया उन्होंने, एयर इंडिया का कमाल कर दिया उन्होंने जी। तो इसलिए क्वालिटी के सोचो, पैसे की मत सोचो, पैसा आ जाएगा, जीने को कितना चाहिए वो लिखा हुआ आपका। तो मतलब बैक्सन क्वालिटी पे ध्यान देती है। तो सर पूरे ऑल ओवर इंडिया में बैक्सन के कितने क्लिनिक्स है, सेंटर्स हैं, और फ्यूचर में आप बैक्सन को कहाँ देखते हैं? देखिए जी, मेरे हमारे 18-20 जो इधर चल रही हैं और 6 अबाउट 24-25 क्लिनिक्स चल रही हैं, हमारी अपनी चल रही हैं जी। लेकिन अब हमने ये मॉडल चेंज कर दिया है। हम यंग डॉक्टर्स को पकड़ रहे हैं, उनकी फार्मेसी शुरू करा रहे हैं, उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं, एलर्जी की ट्रेनिंग दे रहे हैं, कैसे अपने हमारी दवाइयाँ यूज़ करनी है। अब ऐसे तो आज जो बैक्सन के साथ कम से कम ने तो 25,000 होम्योपैथ जुड़ा हुआ है। अच्छा। ऐसी कोई दुकान नहीं है, शॉप नहीं है जहाँ बैक्सन की दवाई नहीं मिलेगी आपको। यू सी, कश्मीर टू कन्याकुमारी हमारे सप्लाईज है। एंड आपका बिकॉज ऑफ हार्ड वर्क, क्वालिटी एंड ऑनेस्टी वी गॉट द सक्सेस। अब आपका क्वेश्चन दूसरा के साथ जुड़ा हुआ है, मैं इसको कहाँ तक देखता हूँ। पहले सबसे बड़ी डिफिकल्टी होती थी कि होम्योपैथी दवाइयाँ जो हैं हम एलोपैथी केमिस्ट शॉप पे नहीं बेच सकते थे। जी मैं कहाँ से लूँगा लाइसेंस, कहाँ से लूँगा, 3 पीस आप छोड़ जाओ, फिर मैं छुपा के बेचूँगा। 217 में जब नया लॉ आया है, आप देख रहे होंगे कि हमने रिसेंटली कितने सालों से बहुत पब्लिसिटी कर रहे हैं। वो क्यों कर रहे हैं? कि होम्योपैथी का बेनिफिट सबको मिले। होम्योपैथी मस्ट बिकम द फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट अमंग मासेस। आज ये सिचुएशन आ गई दिल्ली के अंदर, दिल्ली NCR में हमारे पास 1800 फार्मेसी एलोपैथी की हो गई हैं जो सिर्फ होम्योपैथी दवाई रख रहे हैं। अच्छा। तो अब आप सोचिए, इस साल हमारा टारगेट है कि फ्यू स्टेट्स पे हम कंसंट्रेट करेंगे, सिर्फ हर एलोपैथी शॉप के ऊपर रखेंगे, उसके ऊपर वहीं प्रमोशंस करेंगे जी। और फ्री सैंपल, जितने सैंपल चाहिए लीजिए, आप बोलिए
मैं देता हूँ आपको। हमारा हेयर रिवाइवर आया है बैक्सन का, धूम मचा दी उसने बाल गिरने के लिए। इट्स सो इफेक्टिव, आप ट्राई तो करो, 1 महीना ट्राई करो। बाल गिरना 10 दिन में रुक जाते हैं, डैंड्रफ 1 महीने में आधी हो जाती है। तो आपके क्लिनिकल ट्रायल प्रोडक्ट्स हैं, आई सी अनलिमिटेड फ्यूचर, नॉट इन दिस कंट्री, वर्ल्ड वाइड। वी हैव इंक्वायरीज फ्रॉम यूरोप, फ्रॉम USA, फ्रॉम दुबई कि हमें को दवाई दीजिए, कैसे पहुँचाएंगे यहाँ। हम लगे हुए हैं उसके ऊपर। और आप सोचिए सक्सेस का, तो मैं ये बताता हूँ, 83 में मेरे पास एक छोटी से एक शेड होता था, एक फैक्ट्री होती थी, 1200 गज का था, उसमें बनाया हुआ था, कुछ 3,500 स्क्वायर फीट की फैक्ट्री थी वो। कुछ 3,500 की फैक्ट्री होती है। जब शुरू करी तो इमीडिएटली वी शिफ्टेड टू अ न्यू हिमाचल, स्मॉल फैक्ट्री। आज स्मॉल बोल रहा हूँ, उससे मैंने कहा कितनी बड़ी फैक्ट्री यार, ऐसा लगा मेरे को। उससे वो 25,000 स्क्वायर फुट की फैक्ट्री थी। मैं कहा यार बहुत बड़ी हो गई है। लेकिन विद इन स्पैन ऑफ 5 years हमारे को 40,000 स्क्वायर फुट की वहीं एक और फैक्ट्री बनाई हिमाचल में, परवाणु के पास, सोलन में, ओल्ड कसौली रोड में। और जैसे वो 5-7 साल उसका हुआ रुड़की में, आप जाके देखिए रुड़की देहरादून रोड के ऊपर बैक्सन का 2 एकड़ के अंदर बनाई जी। अब चौथी फैक्ट्री साइमल्टेनियसली हमने प्लान कर लिया, 3 एकड़ का प्लॉट ले लिया, जिसको वेयर हाउस में बनाएंगे, सारी फैक्ट्रियों का सामान आएगा उधर और वहाँ से होएगा। तो आई थिंक 20-22 साल से मैं कॉन्टिन्यूस फैक्ट्रीज पे कोप अप भी करता जा रहा हूँ, मैं प्रोडक्शन पूरी नहीं कर पा रहा। इसका क्या मतलब है? डिमांड है तो आपको पहले तैयार रहना पड़ेगा। तो आई फील नॉट बैक्सन की ग्रोथ हो रही है, होम्योपैथी की लास्ट ईयर 26% ग्रोथ हुई है। और हमें मुझे किसी से जेलसी नहीं, किसी की, मेरे सारे जितने मेरे सो कॉल्ड कॉम्पिटिटर, सो कॉल्ड है, मेरा कॉम्पिटिशन मेरा अपने साथ से है, किसी के साथ नहीं है। आई एम वेरी हैप्पी, दे आर ऑल्सो ग्रोइंग, वी आर ऑल्सो ग्रोइंग। और एक बड़ा शेयर हमको भी मिल रहा है, एक बड़ा शेयर उनको भी मिल रहा है, सबको मिल रहा है। और लास्ट ईयर 26% ग्रोथ, इज ए फिनोमिनल ग्रोथ फॉर होम्योपैथी। बिल्कुल 26% ग्रोथ हुई है। अब आप कंपेयर करिए, मुझे बोलना नहीं चाहिए, अब आयुर्वेदिक कितने पब्लिसिटी मिली है। हाँ। मुझे आप दिल्ली के अंदर 10 आयुर्वेदिक डॉक्टर दिखा दो जो आयुर्वेदिक प्रैक्टिस कर रहे हैं। हमारे दिल्ली के अंदर कम से कम 1000 होम्योपैथ हैं जो कि एलोपैथी प्रैक्टिस नहीं कर रहे, होम्योपैथी प्रैक्टिस कर रहे हैं। सो व्हेन आई वाज प्रेसिडेंट ऑफ द काउंसिल, होम्योपैथी काउंसिल, सेंट्रल काउंसिल ऑफ होम्योपैथी में, आई वाज देयर फॉर 18 years एजुकेशन के अंदर। और उस टाइम 80 कॉलेजेस से आज 265 कॉलेजेस हो गए। 5 साल का डिग्री कोर्स चल रहा है, फिर MD होम्योपैथी में आ गई, PhD आ गई। तो फ्यूचर इज फिनोमिनल। और जो कंपनी क्वालिटी पैदा करेगा और क्लिनिकल ट्रायल्स करके प्रोडक्ट निकालेगा, सक्सेस इज 100%। थैंक यू सो मच सर कि आपने होम्योपैथी के बारे में इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की। उम्मीद करते हैं सर की इन्फॉर्मेशन होम्योपैथी के बारे में आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगी, और जो सर ने बताया कि कैसे होम्योपैथी अलग अलग बीमारियों में आपके लिए लाभदायक साबित हो सकती है। और खास करके सर ने कफ, खांसी और कॉमन कोल्ड के लिए भी जो मेडिसिन बताई हैं वो आप सर के कहने पर ट्राई कर सकते हैं। सारी कॉन्टैक्ट डिटेल, एड्रेस और प्रोडक्ट की डिटेल सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगी। और अगर आपकी कोई क्वेरीज भी है तो भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे अलग अलग डॉक्टर्स के माध्यम से आपको आपकी इलनेस का सॉल्यूशन देने का, ताकि आप वेलनेस की तरफ बढ़ सके। धन्यवाद।